हेलो गाइस, तो कैसे आप लोग अच्छे होंगे। तो आज के वीडियो में हम आप लोग का स्वागत है। आज के न्यू वीडियो में हम इस वाले गेम का नाम पता करेंगे। इस वाले गेम का नाम है, इस गेम में ट्रैक्टर, जेसीबी, बोलेरो, कार, थार, रॉक ये सब गेम है। इस गेम का नाम है इंडियन ट्रैक्टर टूरी। और इस गेम में सब कुछ आता है लाइक न्यू हॉलैंड, न्यूजीलैंड, हॉलैंड, तैयार, जोनिया 50-50 20। और ये देख सकते हैं, नाम मैंने आपको दे दिया है। तो ऐसे ही न्यू व्लॉग के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। कौन सा पार्ट के लिए आपको जिस गेम का नाम चाहिए वो गेम का नाम इस वीडियो में कमेंट कर दीजिएगा। अगला वीडियो इस पर ही बनेगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।